कहाँ आएगा फूफा? ये गाँव लड़के ए फूफा चलो घरे पहुंच गए साइकिल बनवा ये बहुत बुरा लड़के हैं सारे चल फिर हर बार नया होते नीचे यहाँ सारे निकाले गजब बेइज्जती है। फूफा चलो चल के बैठो और क्या हाल चाल है? पानी पता पियाई की पी का ये घरवा में वही है बलाओ तो नहीं जा बोले हम गाँव में बुलाए लो अपने क्या फूफा आया है? हाँ, तुम नहाओ दिन भर का ज्वार आता है वो भी बात करती ना है। और तुम नहाओ क्या हाल चाल? ठीक है हाल चाल बहने कहाँ नहीं लायो?